अरे बॉडी में आराम से छोड़। हवा में पूरा हाथ फ्लोट करो। रस्सी पकड़ने ले आ जाते। नहीं ऐसे पकड़ छोड़ नहीं समझ। अरे भाई कैसे लग रहा है? बहुत बढ़िया वो कुछ नहीं होगा भाई। कुछ भी हो पानी में ही राफ्टिंग का मजा है। भाई मुझे मजा नहीं लेना यार। अरे भैया जब राफ्टिंग में गिर गए तब कैसे लोगे इतने बड़े बड़े वेव्स के मजे। बड़े बड़े टैप्टी आएंगे तो देखो हवा में तैर रहे हैं।